येत आहे. यात्रीगण कृपया ध्यान दीजिए, यात्रा क्रमांक 4 के किनारे से दूर खड़े रहिए। एक गलत गाड़ी जाने वाली है। कोई यात्री रेलवे लाइन पार न करें। प्लॅटफॉर्म क्रमांक 1 वर वर आलेली लोकल 3 वाजून 37 मिनिटांनी मुंबई छत्रपती शिवाजी महाराज
दूसरी नाम कहते ये भाग खुला हुआ है। ये ट्रेन कर दे तक लास्ट स्टेशन